तो दोस्तों मेरे पास एक एप्सन PL220 प्रिंटर है और इसमें प्रॉब्लम क्या आ रहा है देखिए। अभी इसे हम रिपेयर करने वाले हैं, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है उसमें देखेंगे पहले, उससे फिर रिपेयर करेंगे। ओके, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए ऑन किया, सबसे पहले अपना स्टेटस देखना होगा कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है। ठीक है, अब जैसे हमने पेपर को यहाँ पे देखिए अपने आप ही ऑटोमेटिक ही रोलर घूमने लगा और आवाज़ कर रहा है। ठीक है, तो देखिए ये देखिए पेपर भी ट्राई कर रहा है अंदर खींचने के लिए, जा नहीं रहा है। तो ये दो वजह से होता है, ये तो सेंसर प्लेट की केबल से या कंट्रोल पैनल ख़राब होता है। चलिए देखिए लाइव रिपेयर करके देखेंगे इस प्रॉब्लम को। देखिए ये देखिए रोलर फास्ट मूवमेंट कर रहा है लेकिन हेड मूवमेंट नहीं कर रहा है लेफ्ट टू राइट। देखिए ये 100% सेंसर प्लेट से होता है। ठीक है, तो अंत तक बने रहिए वीडियो में, तभी आपको पता चल पाएगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। चलिए इसको करते हैं। सबसे पहले शट डाउन करेंगे। शट डाउन करने के बाद फिर इसको हम खोलेंगे। पहले ग्लव्स लगा लेंगे फॉर सेफ्टी, हैंड सेफ्टी। ओके, तो ठीक है, तो इसके बैक रियर साइड से हम क्या करेंगे, इसका पेंच होता है, खोल के पहले निकालना है इसको। तो उसके बाद से हम कंट्रोल पैनल को निकालेंगे। हमने खोल लिया बैक साइड से। अब हम करेंगे ये कंट्रोल पैनल ओपन करके चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप। दो चीज़ों की इसमें प्रॉब्लम है और दो चीज़ से हम रिपेयर करने वाले हैं इसको। ठीक है, अगर सेंसर की LED भी डैमेज होता है तो भी ये इस केस में ऐसे ही करता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे सेंसर प्लेट ये वाली नहीं है कवर। ठीक है, तो ये यहाँ पे कट किया गया तार, तो ये नहीं है, इसमें ऑलरेडी R&D हुई है। सो हम इसको निकालेंगे, चेक करेंगे। तो बैक साइड से भी आप इस पर सोल्डरिंग कर देंगे तो भी ये चल जाएगा। ओके, तो इसको सोल्डरिंग करके चलाते हैं, फिर देखते हैं प्रिंट लेता है कि नहीं। कंट्रोल पैनल और इससे ही प्रॉब्लम आती है, इसके जो सेंसर की केबल होती हैं लोअर अपर। ठीक है, तो अभी पहले इसको देख लेते हैं, फिर आप कवर को खोलने की ज़रूरत पड़े तो खोलेंगे। ठीक है, तो वीडियो लंबी होगी 10 मिनट तक की, लेकिन अच्छी होगी। इसमें आप लोगों को कुछ सीखने को मिलेगा। इससे आप सीख के भी आप प्रिंटर को प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। ओके, तो हम क्या करेंगे, इसके लिए आपको क्या सोल्डरिंग होना चाहिए, या तो इसी कनेक्टर को निकाल के देखिए, ये जो ऐसा कनेक्टर होता है जब कट छूट गया, हम क्या करेंगे इसमें लगा देंगे। अगर आपके पास सोल्डरिंग नहीं है, आयरन नहीं है, तो और दोनों तार को आपस में जोड़ देंगे। ठीक है, ऐसे ही शॉर्ट कर देंगे। जैसे शॉर्ट करेंगे तो क्या होगा, ये सेंसर सेंस कर लगेगा कि इसको लॉजिक कार्ड को ये डोर क्लोज है। ठीक है, अब एक बार ऑन करके देखते हैं दोस्तों, या तो उस पीछे बैक साइड में हम सोल्ड कर लेंगे। ठीक है, तो अब फिर उसमें लगाते हैं पावर। ये देखिए पावर लगाया। ठीक है, अब इसके बाद पेपर इंसर्ट करते हैं। अभी भी सेम इशू, तभी ये प्रॉपर शॉर्ट नहीं होगा तो भी ये देखिए पेपर इन कर लिया। प्रॉपर शॉर्ट नहीं था, अब शॉर्ट कर किया तो ये इन कर लिया। ठीक है, अब देखिए पेपर भी बाहर फेंक दिया और जो प्रॉब्लम हमारा आ रहा था वो सॉल्व हो चुका। ठीक है, तो अब हम क्या कर लेंगे, इसमें थोड़ा सा ये जो हमारा पैनल में इशू है, देखिए यहाँ दरार पड़ जाती है, दरार सी, जिसे ड्राई शोल्ड बोलते हैं। देखिए इसमें इन पॉइंट पे, इस पॉइंट पे देखिए, तो भी ये काम नहीं करता। ठीक है, ये अटैच नहीं होता, सेंसर आप लगाओगे तो भी काम नहीं करेगा। ठीक है, अब इसका एक ही सॉल्यूशन है, इस पर हम सोल्डरिंग कर लेंगे। सोल्डरिंग करने के बाद हम इसको चला सकते हैं, दोनों पॉइंट को आपस में जोड़ देंगे। देखिए, तो हमारा ये इस डोर सेंसर को लगाने की ज़रूरत नहीं है। ओके, ड्राई हो जाए तो फिर ड्राई अलग अलग तो आपस में जोड़ने की आपको ज़रूरत नहीं है, फिर इससे
आप ये वाला केबल भी ऐसे लगा सकते हो, इसका कनेक्टिविटी आ जाएगी और ये काम भी कर जाएगा। चलिए अगर हमारे पास होगा तो फिर आपको दिखाते हैं कैसे काम करता है इसका काम। वैसे बेसिकली होता क्या है वो हम देखेंगे। तो बेसिकली इसका काम यही होता है कि डोर को हम खोलते हैं तो ये ओपन बताता है, प्रिंटर पॉज स्टेट में चला जाता है, और क्लोज करते हैं तो बताता है क्लोज है ये सेंसर, ठीक है। ये शॉर्ट हो जाता है, ठीक है, ये सेंसर में शॉर्ट कर देता है। तो अब लगाते हैं पैनल, अब देखते हैं वो एरर आ रहा है नहीं आ रहा, ठीक है। अब एक बार पेपर को हटाते हैं, अब देखते हैं हमारा रोलर जो मूव कर रहा था फास्ट वो कर रहा है नहीं कर रहा। ओके, ये देखिए एक बार ऑन करते हैं, ऑफ कर दिया, ऑन किया, देखिए पैनल को यहाँ पे रेडी रख देते हैं, ठीक है। तो अभी जो हमारा देखिए अभी भी इसमें कर रहा है, लेकिन अभी भी कर रहा है तो वो अब सारे एलईडी ब्लिंक करने लगा, ठीक है। तो ये भी इसमें इशू है। अब खोल के देख लेते हैं सेंसर प्लेट में दिक्कत तो नहीं है। ओके, तो इसको हम केबल को निकालेंगे, कंट्रोल पैनल इसी में रहने देंगे और इस हिस्से को अच्छे से खोलेंगे। ये बेसिक ट्रेनिंग मैं इसलिए बना रहा हूँ पूरे डिटेल के साथ कि कई सारे इंजीनियर जो नए भी फ्रेशर इंजीनियर आते हैं उनको पता नहीं होता खोलना कैसा है। तो इसको हमें इसमें ट्यूजर लगा के या फ्लैट ड्राइवर की मदद से नीचे की तरफ प्रेस करना है लॉक को। ये क्या होगा, करते जाना है तीनों लॉक को 1 बाय 1, तो ये क्या होगा खुल जाएगा, ठीक है। अगर इससे नहीं खुल रहा है तो आप ट्यूजर की नहीं, ये फ्लैट ड्राइवर की सहायता में इससे प्रॉपर खुल जाता है। ठीक है, ये देखिए खुल चुका। अब हम क्या करेंगे, इसको उठा के साइड में रखेंगे, ठीक है। अब हम दोनों साइड की केबल चेक करेंगे कि केबल की हमारी कंडीशन क्या है, ठीक है। तो इस साइड से भी चेक करेंगे, ये हमारा लॉजिक सेक्शन है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे, ठीक है। निकालेंगे तो देखेंगे केबल पे बिल्कुल कोई भी रस्ट नहीं दिखाई दे रहा, मॉइस्चर वगैरह नहीं दिख रहा है। ओके, तो यानी कि हमारा इस केस में केबल ठीक है अभी, लेकिन इस पे थोड़ा सा मॉइस्चर हमें देखने को मिल रहा है। तो इसको हम कर देंगे साफ आइसो से, कॉटन की मदद से, ठीक है। थोड़ा कॉटन लेंगे आइसो पे या पेट्रोल वगैरह साफ कर सकते हैं इसको। ये प्रॉब्लम है वहीं ठीक हो जाएगी, और पार्ट भी इसमें ख़राब नहीं होते, पार्ट आपको डिमांड करने की ज़रूरत नहीं है, और सॉफ्टवेयर से भी इसे रीसेट कर सकते हैं। ओके, तो और थोड़ा ट्यूजर है आपको, तो इससे थोड़ा सा इसको ऐसे क्लीन कर सकते हैं इस तरह से। तो ये क्या होगा, इस पर भी साइन आ जाएगा, रस्ट जो है ख़त्म हो जाएगा। ओके, इसको हम लगा लेंगे, देखिए अच्छे से क्लीन हो चुका, चमक गया। फिर उसको लगा लेंगे, फिर चेक करेंगे, ठीक। और उसके बाद से फिर अगर सेम इशू हमें स्टिल सेम इशू देखने को मिल रहा है तो हम क्या करेंगे, सेंसर प्लेट को चेक करेंगे और रिपेयर करेंगे, मतलब क्लीन करेंगे, सर्विस करके देखेंगे कि हमारा प्रॉब्लम क्या है। ये दो चीज़ों का ही प्रॉब्लम होता है, कंट्रोल पैनल, केबल और सेंसर प्लेट, इससे रिलेटेड ये सब एक ही यूनिट में आ जाता है। फिर भी आपको कोई समस्या आ रहा है तो आप ज़रूर हमें कमेंट करके पूछिए, ज़रूर आंसर देंगे, ठीक है। और हमें इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, अपना वीडियो शेयर कर सकते हैं, अपना प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं www.instagram.com/trctech। तो इससे आप अपनी वीडियो सेंड कर सकते हैं, पिक भी, जिससे हम आपको आसानी से सॉल्यूशन प्रोवाइड कर सकें। तो अभी हम कुछ एक प्लेलिस्ट जारी करने वाला हैं जिसका नाम है सॉल्यूशन, ठीक है। HP का और DMP प्रिंटर पे भी देखने को आपको मिल जाएंगे। ओके, तो कंट्रोल पैनल लगा के देखते हैं। देखिए इस बार कोई फिर भी
देखिए अभी भी थोड़ा बहुत ऐसे कर रहा है, लेकिन ये भी कभी कभार लूज होता है तो भी ऐसे करता है। ओके, तो अब हम एक बार क्या करेंगे, एक बार और पैनल को बारीकी से चेक करेंगे कहीं और ड्राई सोल्ड तो नहीं है, नहीं तो इस केस में भी ये क्या प्रॉब्लम क्रिएट करने लगता है। ओके, तो थोड़ी बहुत ड्राई सोल्ड यहाँ में हमें देखने को मिल रही है, तो एक बार बंद करते हैं, अच्छे से इसको ड्राई सोल्ड करते हैं। ओके, तो इस पॉइंट को हम ड्राई सोल्ड करेंगे अच्छे से, जहाँ पे हमारा केबल लगता है। स्टेप बाय स्टेप चलना चाहिए आप लोगों को, क्योंकि टेक्निकल रीजन पता होगा तभी डायग्नोस करने में आसानी भी रहती है। तुक्के से कभी रिपेयर हो जाए तो आप लोग प्रॉब्लम का पता नहीं चल पाता। और भी पेल्को 20 की वीडियो प्रॉब्लम डिफरेंट टाइप्स के देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। और तो देखिए अभी भी ऐसा कर रहा है भैया, ठीक है। तो देखिए अब सेंसर प्लेट को खोल के ही देखते हैं। अब ये तो हमारा हो चुका है, हमारा ये कंट्रोल पैनल बिल्कुल गुड है, केबल भी गुड है। ओके, अब सेंसर प्लेट को खोल के हमें देखना होगा। ओके, क्लीन करके फिर इसे फिक्स करते हैं। तो इसको लेफ्ट में पेंच लगे होते हैं, फिर इधर लेफ्ट इधर राइट, आपके सामने से इधर प्रिंटर के सामने से ये लेफ्ट है जिधर मैं पेंच अभी खोल रहा हूँ, इस साइड से आप 3 पेंच खोलिए। आपका ये जो है 3 नहीं 2 2 2 4, तो आपका ये खुल जाएगा सेंसर, ठीक है। तो इधर भी तो ये हमारा बाहर आ गया, ठीक है। तो ये जो हमारी एलईडी भी टूटी होती है सेंसर की, तो भी इसके वजह से भी प्रॉब्लम देखने को हमें मिल जाता है। तो सबसे पहले हम इसको खोल के क्लीन करेंगे अच्छे से। कैसे क्लीन होता है ये भी देखने के लिए चैनल पे स्टे रहिए लॉन्ग टाइम तक, तभी आपको पता चलेगा। ओके, तो ये हम यहाँ से प्रेस करेंगे हल्का सा, ये ट्यूजर की सहायता से यहाँ से ऐसे हम इसको निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे फ़ोटो एलईडी लगी होती है बहुत सारी, इसमें रस्ट अगर मॉइस्चर डस्ट भी आ जाता है तो भी इस प्रॉब्लम को क्रिएट करने लगता है। देखिए ये जो एलईडी दिख रही हैं ये और ब्लैक कलर की इनमें, तो इसको हमको क्या करना है, ऐसे कॉटन लेना आपको और ऐसे आईसो आता है, आईसो प्रोफाइल ऐसे क्लीन, इसको हम थोड़ा सा इसमें लगाएंगे और अच्छे से इसको एलईडी को बारीकी से इसको क्लीन करेंगे इस तरह से। ओके, और ये मैं ग्लव्स पहना हूँ, एंटी स्टैटिक है, और इसमें इससे आपसे की सेफ्टी भी रहती है हैंड्स वगैरह, और इसमें कट नहीं लगते हैं, आपके हाथ में डैमेज नहीं होता कुछ भी। तो इस वजह से ये ग्लव सेफ्टी के लिए यूज़ करते हैं, और सर्किट का भी प्रोटेक्शन रहता है इससे। ओके, ऐसे अच्छे से क्लीन करना है 3-4 बार, फिर इसको उलट के हम क्लीन करेंगे एक लेयर में और फाइनल। ओके, तो ये हम कर देंगे इसमें फिक्स। फिक्स करने के बाद
अब इस पर हम पेच नहीं लगाते हैं अभी, उसके ऊपर जस्ट यही रख देंगे अभी फॉर टेस्टिंग पर्पज़। अगर चल जाता है हमारा बिल्कुल हम इसमें, ये तो सेंसर से चेंज ही करना पड़ेगा हमें इस केस में। ये लोअर क्वालिटी होता है इस केस में ज़्यादातर से 99%। ओके, तो अब इसमें हमने लगा लिया, अब केबल को कनेक्ट करते हैं। प्रिंटर को ऑन करते हैं, हम देखते हैं क्या स्टेटस है। एलईडी हमारा यहाँ पे ग्लो कर चुका है। देखिए अभी रोलर फास्ट मूवमेंट करना बंद कर चुका है। एक बार लीवर को हम कहते हैं नीचे, ठीक है। अब पेपर को इंसर्ट करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हेड से प्रिंट आउट नहीं लेंगे क्योंकि ये देखिए रखते हैं, ये देखिए पेपर अंदर ले लिया, ठीक है, मूवमेंट नहीं किया। एक बार और बंद करके चालू करके दिखा देते हैं। तो क्लीन करने से ये प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो चुकी है। ये देखिए अब ये पेपर बाहर इजेक्ट कर देगा। देखिए अब दोबारा इंसर्ट करेंगे, ये देखिए इंसर्ट भी कर लिया। ओके, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रिंट करके भी अगर दिखाएं तो F2 भी प्रिंट करके हम प्रिंट लेंगे तो एक ही बार में ये प्रिंटिंग ले लेगा, लेकिन ये शॉर्ट होने के ज़्यादा चांसेस हैं क्योंकि हमारा हेड का पिन कटा हुआ है, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए, देखिए प्रिंट भी करना चालू कर दिया। ओके, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। हमारे वीडियो को देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए ऐसे वीडियो देखने के लिए।